हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल डूड की एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। और आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग इस फुटबॉल की, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से बाय किया है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा आप। और अभी हम इसे अनबॉक्स करते हैं। यहाँ पर लिखा है इंडप्रो स्पोर्ट्स फुटबॉल ग्रेट गेम्स प्ले बेटर। और ये देखिए, मुझे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, आप इसे वीडियो को रोक कर पढ़ सकते हैं। पीछे से ऐसा है कुछ, आगे से ऐसा है, मैनचेस्टर लिखा है यहाँ पर। और इधर देख लीजिए। चलिए इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। और इसके अंदर से ये है निकला, जो कि है हवा भरने के लिए है इसके अंदर। चलो इसको रखते हैं साइड में और इसको भी खोलते हैं। ये देखिए, जैसा है कुछ, मुझे लगता है फ्लैश की वजह से आप सही नहीं कर सकते इसको। साइज 5 नंबर है इसका फुटबॉल का। ये लिखा इसके ऊपर PU कवर एम चेस्टर एंड ऑल कंडीशन। ये देखिए, फोकस नहीं कर रहा है कैमरा अच्छे से। ये देखिए, इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, ये देख सकते हैं। इंडप्रो का ये है ये फुटबॉल, और ये वाटर प्रूफ है। अभी मैं इसके हवा भी भर कर दिखाता हूँ आपको। हमारा फुटबॉल, और ये बड़ा है पंप, और जो इसके साथ ये पिन मिली थी, इसकी हेल्प से हम इसमें हवा भरेंगे। तो सबसे पहले आपने ये जो रबड़ बैंड है इसको निकाल लेना है। और ये पंप का होता है ये वाला टूटी, इसमें ऐसे फंसा कर छोटी वाली में फंसाना है। ये देखो, इस वाली में छोटी है जो, इसमें फंसा कर ऐसे यहाँ से लॉक कर देना है। और जो ये है ये इसके अंदर थोड़े से प्रेशर के साथ आपने ऐसे कर लिया। अब इसके अंदर हम बोलते हैं ये देखिए, और तो देखिए इसके अंदर बन गई है हवा। और ये देखिए एकदम हार्ड हो गया है ये देखिए। और ये वाटरप्रूफ है, और जो दूसरे फुटबॉल होते हैं वो वाटरप्रूफ नहीं होते, तो इसलिए आपको यही वाला खरीदना सबसे बेस्ट है।